कहते थे कि यहाँ पे जो है हर शिवरात्रि को आवाज़ निकलती है कोई, हाँ क्या कोई है हिंदू का जाए जो क्या रहे हैं गंगा जल चढ़ावे और सुनते हैं शिवरात्रि को आवाज़ निकलती वहाँ से। शिवरात्रि को ऐसा बताया गया बुजुर्गों के द्वारा पहले कि इसमें क्या आवाज़ निकलती है कोई हिंदू का जाए जो जल चढ़ावे। कितने दिन से हैं यहाँ पे? 50 साल हो गए। 50 साल से। अच्छा, तो मतलब ये पूजा पाठ करवाते हैं। हाँ जी। अच्छा, यहाँ का वैसे महत्व क्या है गढ़गंगा का? शंकर भगवान के गढ़ों की मुक्ति हुई थी, इसलिए इसे गढ़मुक्तेश्वर कहते हैं, मुक्ति धाम कहते हैं इसे। अच्छा, शंकर जी के गढ़ों की मुक्ति हुई थी, इसीलिए तो इसका नाम गढ़मुक्तेश्वर है। यहाँ पर लोग कौन कौन से पूजा पाठ करवाते हैं वैसे? पितरों की पूजा होती है, देवताओं की पूजा होती है, पितरों की पूजा होती है, गंगा जी की पूजा होती है, राजी खुशी की भी पूजा होती है, हर किसी की पूजा होती है, सत्यनारायण भगवान की कथा भी होती है, हवन होता है, पूजा होती है, पाठ होते हैं। पितरों के नाम का पिंडदान है, तर्पण है, हवन है, ये सभी काम होते हैं पितरों के नाम के। सारे काम यहाँ पर होते हैं विधिवत। अच्छा, मतलब पूरे 12 महीने होते हैं? 12 महीने 300 दिन चलता है यहाँ। अच्छा, कोई ऐसा है जैसे मतलब दिन जिस दिन ज़्यादा भीड़ कुछ महत्व? हाँ, अमावस्या और पूर्णमासी को ज़्यादा भीड़ होती है। हर महीने की अमावस्या पूर्णमासी को ज़्यादा भीड़ होती है। ज़्यादा भीड़ होती है जी। हाँ, तो वहाँ उस दिन भी पिंडदान वगैरह सारा सब कुछ सब काम होता है। मतलब जिस दिन उनके पूर्वज उस दिन कर मान लो किसी के देहांत हुआ हो तो अपना आकर कुछ दिन करवाते हैं पूर्णिमा के दिन। जी, यही पूर्णमासी और अमावस्या को होता है। और कुछ समाज के बारे में आप कुछ बताना चाहते हो? समाज तो यहाँ सभी सर्व समाज है, ऐसी तो कोई बात है, सभी लोग हैं, ऐसी कोई बात नहीं, सभी अपना अपना रोजी रोटी कर रहे हैं। मल्लाह हैं, ये नाव वगैरह जो चलाते हैं मल्लाह लोग हैं, केवट और ब्राह्मण हैं, ये घाटों पर बैठे हुए हैं, अपना पूजा पाठ का काम कराते हैं। फूल प्रसाद वाले हैं, सभी का काम अपने और सभी समाज के लोग हैं, ये नहीं कि एक ही समाज के सर्व, हाँ, सभी का है, सभी का चलता है, अपने अपनी रोजी रोटी सबकी चलती है। संभल यहाँ से कितना दूर है? संभल पड़ेगा यहाँ से 50 किलोमीटर, 60 किलोमीटर, कम से कम 60-65 किलोमीटर। संभल में कुछ हुआ है बताएंगे, उसकी अपनी कुछ ओपिनियन देंगे, कुछ अपना विचार उस पर? नहीं, संभल पे क्या ओपिनियन विचार दे सकते हैं, वैसे जो पुराने ज़माने में पुराने बुजुर्गों से ये सुनते आ रहे हैं कि जहाँ ये मस्जिद का हिसाब चल रहा है। अच्छा। पहले उसे मंदिर ही बतलाते थे। कुछ लोग कहते थे कि यहाँ पे जो है हर शिवरात्रि को आवाज़ निकलती है कोई, हाँ क्या कोई है हिंदू का जाए जो क्या रहे हैं गंगा जल चढ़ावे और सुनते हैं शिवरात्रि को आवाज़ निकलती वहाँ से। शिवरात्रि को ऐसा बताया गया बुजुर्गों के द्वारा पहले कि इसमें क्या आवाज़ निकलती है कोई जल चढ़ावे हमारे, हो सकता है ये क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। हाँ, वो तो मैं समझ गया, वो तो खैर बाबरनामे में भी लिखा गया है कि इतनी मस्जिदों को तोड़ के उसने बनवाए थे कुछ इस टाइप से, है ना। तो ये तो अगर मतलब अगर ऐसा किया जाए तो मेरे ख्याल से इनकी सारी ये लोग मस्जिद विहीन हो जाएंगे मेरे ख्याल से, अगर देखा जाए तो। जितनी भी मस्जिदें बनी हुई हैं ये पुराने ज़माने में हमारे राजा महाराजाओं के ज़माने में बनी थी, क्या कह रहे हैं, मंदिर। अच्छा। हमारे हिसाब से तो सब मंदिर बने थे। हाँ। लेकिन जब से ये मुग़ल आए, इन मुग़लों ने मंदिरों को तोड़ के ही तो मस्जिद बनाया है, और कौन से और कहाँ से मस्जिद आई? जब से मुग़ल आए इन्होंने तो मस्जिद बनाया है, मंदिरों को तोड़ के बनाया है। हाँ, मतलब जो सनातन धर्म का उन्होंने विनाश ही करना चाहिए। विनाश ही किया उन्होंने तो, हिंदुओं के साथ में अत्याचार किया, सनातनों के साथ में अत्याचार किया है, और जो क्या कर रहे हैं मंदिरों को तोड़ करके मस्जिद बनाएंगे और क्या। हालांकि वो भी तो सनातन से ही जन्मे अगर देखा जाए तो, लेकिन वो मानते नहीं इस बात, मानते नहीं वो इस बात को। हमारा तो सबसे पुराना धर्म आप लोगों का, हमारा जो है जो सनातन धर्म ऐसा है, ये लोग मानते नहीं, लेकिन ये भी जो क्या कर रहे हैं हम हिंदुओं में से ही हैं। हम हिंदुओं में से ज़्यादातर यहाँ जो है एक दूसरे से सुन के बने हुए हैं। हाँ। या ज़बरदस्ती बनाए हुए हैं। हाँ, जबरदस्ती बनाए हुए हैं। हाँ। वो तो कुछ ही आए थे, लेकिन उन्होंने जबरदस्ती करके जब उनका राज हो गया तो उन्होंने जबरदस्ती करके हिंदुओं को मुसलमान बना दिया। ज़्यादातर तो ऐसे बने हुए, वो ज़्यादातर वो इसी तरीके से बने हुए हैं। और बाकी तो जो क्या कह रहे हैं, नहीं तो यहाँ इस भारतवर्ष के अंदर मुसलमान का नाम ही कहाँ था पहले। बाबरनामे में भी तो लिखा गया कि 1700-1800 मस्जिद जो थी उसमें तोड़ करके जो आक्रांताओं ने अपना जो है अपना जाल फैलाया ही ना। यही बात है। तो देखिए वहाँ पे तो लग रहा है कुछ ज़्यादा ही होने वाला है ना। हाँ, ज़्यादा ही होगा जी, वहाँ भी ज़्यादा ही होगा। उस पर चल रहा है हमारा अजमेर वाले पे भी चल रहा है, उस पर भी चलेगा, इस पर भी चल ही रहा है, सब पर चलेगा। अब हिंदुओं को जागना चाहिए वैसे, असली बात तो यह है, लेकिन कहाँ तक क्या करें। असल में हिंदू जो सनातन धर्म मेरे ख्याल से वो राजनीतिकरण उसका ज़्यादा हो जाए। राजनीतिकरण तो हिंदू ही कर रहे हैं और कोई कर रहा है। हमारे नेता आधे से ज़्यादा हिंदू ही हैं, वही राजनीति के कारण इस कार्य को करते हैं। और क्यों करते हैं? वो हिंदुओं के प्रति बोलने को तैयार ही नहीं है।
हाँ वही वो यही तो क्यों ना वोट लेनी है तो वो मुसलमानों के प्रति बोलेंगे, हाँ फिर हमारे प्रति का बोलने या हिंदुओं के प्रति क्यों बोल रहे हैं वो। वैसे बाबा जी आपकी वो जो विचारधारा वो क्लियर सी बात है, सही बात है। और चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे चैनल के साथ कुछ शेयर किया। और कुछ बताइए अगर मतलब जो समाज को या क्या कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम के बारे में कुछ बोलना चाहते हैं तो। नहीं हिंदू मुस्लिम के बारे में क्या बोले, नहीं, ऐसा है मतलब संभाव की भावना अगर कुछ हो तो संभाव की भावना ये है कि मिलजुल के अगर आपस में सही तरीके से रहें, लेकिन जिनका जो अधिकार है उसको मिलना चाहिए, कहानी खत्म वो और क्या है इसमें। लेकिन ज़बरदस्ती अगर बना हुआ हो तो जो अगर हिंदुओं का अगर मेन चीज़ है तो उसको छोड़ दें उसकी जगह के दूसरी जगह बनाना। नहीं तो मान लिया 1800 मस्जिद अगर हैं तो कहाँ तक छोड़ेंगे सभी? नहीं सब तो नहीं छोड़ जाएंगे, जो मेन है उन्हें तो छोड़ना ही पड़ेगा ना, उन्हें छोड़ना पड़ेगा इनको, है ना। हाँ वो तो आएंगे तो कल छोड़ेंगे। कृष्ण जन्मभूमि है, हाँ वहाँ भी मस्जिद उन्होंने बना रखी है। वहाँ कृष्ण भगवान पैदा हुए थे या कोई सा पीर पैगंबर जो पैदा हुआ था, या अयोध्या के अंदर राम पैदा हुए थे या बाबर आकर पैदा हुआ था वहाँ? ये तो बात सही है। बताइए, बाबर ने एक दिन की नमाज के लिए उस मंदिर को तोड़ करके बना दिया वहाँ पे। एक दिन की नमाज के लिए और क्या करा था उसने? जहाँ एक दिन की नमाज पढ़नी है वहाँ तोड़ करके मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बना दी। और क्या करा इन लोगों ने? चलिए बाबा जी बहुत बहुत धन्यवाद।